बड़ी सी मोड़ है ना, एक ही बार में ले जाते हैं गाड़ी को, एक ही बार में कटा देते हैं। हाँ जा रहे छोटी जगह। छोटी जगह कहाँ? कोई अच्छी जगह है तो बड़ी नहीं है। हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। एक और न्यू व्लॉग में आपका स्वागत है। सुबह सुबह 10:30 बजे बीस टाइम हो चुका है। बाहर जो हल्ला हो रहा है आवाज मौली की है, मौली बजी है टोंग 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 टोंग। एंड अभी हम बना रहे हैं गर्मा गर्म चाय। तो गाइस हमारे पास बकरियाँ हेलो हेलो हेलो। मैं तुमको खोलने नहीं आया हूँ, मैं खुद यहाँ धूप सेकने आया हूँ, कहीं धूप ही नहीं आ रही है। मैंने सोचा बकरी में ही धूप आएगी। हाय बड़ी, हेलो हेलो हेलो। ये गिलास चाय बनाई, आधी गिलास कैसे हुई यार ये, अब बताओ। इतनी जल्दी गोभी काटिए, क्या होगा? जल्दी जल्दी कल खा रहा था ना वो शाम को। वो तो सुबह से कुछ नहीं खाया था, भूख लग रही थी। आज भी नहीं खाया है, आज भी खाऊंगा। तो क्या कह रहा है, अभी भिगाना है। क्या मस्त धूप आई है, ऐसा लग रही है धूप से तो मजा आए बस। और यहाँ पर लियो मुर्गी के पीछे भागती हुई। और यहाँ पर ये खेत 1 रन 2 रन 3 रन 4 रन 5 रन, वो खेत 6 रन और वो 12 रन। 6 रन 6 रन। और यहाँ पर 3 रन 4 रन 4, हाँ 6 रन और 6 रन छक्का। टायर चलाना पड़ेगा। हुई हमारे कुत्ते नीचे को भौंक रही है गाइस, एक ऊपर छत से एक वो नीचे से। ओए जो ओए कहाँ भौंक रही है, इधर है। बैगन। और लियो भाई कैसा हो रहा है हाल? तो गाइस चलो गाइस समझा सकते हैं कहीं भी गाइस। हाँ ऐसा लियो भी है गाइस, गाइस गाइस देख सकते हो गाइस। हाँ here we go। यहीं से बैक करके चल देते हैं क्या? नहीं है, यहाँ से नहीं करते, सामने से करते हैं। एक ही बार में पूरा बड़ी सी मोड़ है ना, एक ही बार में ले जाते हैं गाड़ी को, एक ही बार में कटा देते हैं। वन टाइम में मोड़ देंगे, पूरा एकदम क्रॉस ले जाएंगे। नो पीछे से गाड़ियाँ नहीं आ रही है। ये देखो वन टाइम एक ही बार में। ओके गाइस तो हम चल पड़े हैं बुर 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 गाड़ी पार्किंग करने। हम ये पार्क करने भी टाइम से ही आ रहे हैं, मतलब बहुत टाइम बाद। तो वो टेढ़ी आ गई यार, ये इसको थोड़ा रिलीज करते हैं। हाँ अब सही आई ना। हेलो गाइस, अब बोल। हेलो गाइस, अरे बोल रहा है गाइस। हेलो गाइस, कैंपिंग में आओगे? हेलो गाइस, कैंपिंग में जाए अभी रात को, कल पे आएंगे। हेलो गाइस, रात को कैंपिंग में आ रहे हो गाइस? हेलो गाइस, कैंपिंग में आ रहे हो गाइस? ओ उधर वो वहाँ जहाँ बाग आता है, हाँ वो ऊपर हो बनेड़ी देवी के जंगल। इतने ऊपर आ कैंपिंग, इतने ऊपर जा रही। मैं गाड़ी लाने आया, तुम गाड़ी में आए नहीं, उधर तक घूमने भी गया था मैं। हाँ आगे तो अब क्या होगा गाइस? आलू बहुत खुश रहा है गाइस, गाइस आलू गाइस। हाँ हाँ सही बोल रहा हूँ यार। हाँ बाघ भी आते हैं फिर। हाँ है अब अल्लाह आई है कि ना होती पे। तो मैं तो अभी जा रहा हूँ, ये दिन में थोड़ी जा रहा हूँ, शाम को जा रहा हूँ, तभी तो कल आऊँगा। कल आओगे, हमको छोड़ना है। क्यों ना हम नहीं आ रहे, चल नहीं।
मैं बोलता हूँ रुक जा। अरे आरू आ रहा है, तू बता। मैं भी आ रहा हूँ। मैं बोलता हूँ। हाँ, इडली डोसा खाओगे वहाँ तो? हाँ मैं वो बनाता हूँ, सांभर चटनी चटनी। हाँ झूठ बोल। ये मजाक थोड़ी कर रहा हूँ। सारे सामान तैयार है। हाँ सच में? सच में। कब तैयार किया? अभी दिन में। मम्मा रिंग जाए कैसे पूछ लो। हाँ जा रहे। ठंडे को जाएंगे बड़ी जगह प्लीज। चलो फिर यार, तुम व्लॉग देखना घर पे, ठीक है? छोटी जगह। छोटी जगह कहाँ? जहाँ पहले कोई अच्छी जगह है पर बड़ी नहीं। हाँ वो उधर घना जंगल है, देखो घूम घाम के जाना है। ना। वो आरो आने लग गया वो। हम बिना पूछे चले जाते हैं यार। चाचा एक अच्छी जगह है ना, छोटी सी है, जल्दी आ जाएंगे ना, वहाँ चलते हैं। कहाँ? मुझे पता है, मैं तुमको रास्ता। हरी भरी जगह है बहुत। मैं मम्मी से बोल के आता हूँ ना, मम्मा हम वहाँ जा रहे हैं कल मेरी अम्मा के घर के बगल में ना। सही में जा रहे हैं। मम्मा हम जा रहे हैं, छोटी जगह ही है। मम्मा छोटी जगह ही है। जाओ जाओ यार, मजाक कर रहा हूँ, जाओ। बाद में जाएंगे, जाओ। कभी भी चले जाऊंगा। ओके ओके। हेलो गाइस बोल। ओके। हाँ पियो सारों को भी कैंप में आना था, वैसे हम जाएंगे नाइट कैंपिंग, बट मजाक हो गया है बहुत सारा। कैंप का जाएंगे, हम जरूर जाएंगे, जाने के वाले हैं 1-2 दिन में। हाय जोजो। जोजो भाई सो रही हो तुम? लियो बहन, लियो भाई सो रहा है। मोली बहन, ओए ओ मोली, यहाँ इधर क्यों भाग रही है इतना? स्कूटी को पार्क भी लगा दी। भाई साहब ये क्या हो रहा है आखिर? ये कहाँ देख के चल रहा हूँ यहाँ मैं भी, ये देख के मुझे ठीक ही चल रहा था, ये पता नहीं होते होते क्या इंसिडेंट हो जाता है कुछ ना कुछ। ऐसे ठोकर लगी, वो भी पाँव के अंगूठे में। नहीं भाई यहाँ पर कुछ नहीं। चलो भाई मौली उतर रहा हो गया। चल अब मौली ऐसे यो ये क्या हुई गाइस? सुबह ब्लॉग अपलोड करने जाता हूँ, दोनों दिख रहे थे। शाम को घूमने जाता हूँ, दोनों की दोनों आ जाते हैं। रुक लियो। बढ़िया से सनसेट का व्यू देखते हुए एक रील अपलोड करते हुए हम जाते हैं घर की ओर। इधर पे थोड़ा नेटवर्क अच्छे आते हैं, उतने अच्छे भी नहीं, मतलब ठीक ठाक आ जाते हैं। फिलहाल तो चलो, यहाँ देखो कांटे भरे रास्तों से जाना पड़ता है। और लियो इधर, वहाँ रोड में गाड़ियाँ चल रही, किनारे बैठो धूप से को। इधर पे धूप भी आ रही है, इधर पे ऐसी बात नहीं है। थोड़ा ऊंचा धार है, मस्त सनसेट का विजुअल्स के साथ देख सकते हो आप, बहुत शानदार। डोली भी अभी है डोली। वैसे एक हिसाब से ये वाला सही है यार, इसमें कोयले गर्म भी रहते हैं ना, और क्या कहते हैं, इसमें वो नहीं होता, ज़्यादा स्पेस भी नहीं लेता है, और इसमें खाना भी बनता है भी, नीचे से लकड़ी लगा। क्या कॉफ़ी है? कहा कॉफ़ी के साथ हम कौन सा बिस्कुट खा रहे हैं तुम बता सकते हो? कॉफ़ी बनाए मम्मी चाहा? इट्स कॉफ़ी मम्मी। सुनाओ एंड करते हैं बढ़िया से ब्लॉग को। प्लीज़ ब्लॉग बताएं तो डू लाइक, डू शेयर, डू सब्सक्राइब, डोंट फॉरगेट टू हिट लाइक। जल्दी मिलते हैं ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय। थैंक यू।